खांसते खांसते बुरा हाल है। वो लगातार वाली खांसी जो ना दिन में चैन लेने देती है और ना ही रात को सोने। चाहे सूखी खांसी हो या बलगम वाली, हर तरह की खांसी थका देती है और लाचार महसूस कराती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसका एक बहुत ही असरदार इलाज आपकी रसोई में ही मौजूद है? जी हाँ, एक ऐसा सदियों पुराना घरेलू नुस्खा जिसे हमारी दादियों नानियों ने पीढ़ियों से आजमाया है। ये कोई जादू की गोली नहीं है, बल्कि प्रकृति की कुछ साधारण चीजों का एक कमाल का मिश्रण है, जिसकी बस एक चम्मच आपको बड़ी राहत दे सकती है। आज हम बनाएंगे गुड़ और अदरक से एक ऐसी असरदार दवा जो गले को तुरंत आराम देने और खांसी को शांत करने में मदद करती है। तो चलिए इस पारंपरिक ज्ञान को अपनाते हैं और इस परेशान करने वाली खांसी को हमेशा के लिए अलविदा कहते हैं। खंड 8, इस नुस्खे के पीछे का विज्ञान। इस कमाल के नुस्खे को बनाने के लिए हमें सिर्फ 5 चीजें चाहिए, जो हम सभी की रसोई में आसानी से मिल जाती हैं। पर इन्हें इस्तेमाल करने से पहले चलिए समझते हैं कि ये काम कैसे करती है। अदरक। अदरक को आयुर्वेद में एक महाऔषधि माना गया है। इसमें जिंजरोल नाम का एक खास तत्व होता है, जिसमें सूजन कम करने वाले गुण होते हैं। यह गले की सूजन और जलन को कम करने में मदद करता है, जो खांसी का एक मुख्य कारण है। गुड़ सिर्फ मिठास के लिए नहीं है, यह गले में एक नर्म परत बनाकर खराश और सूखेपन से राहत देता है। इसकी गर्म तासीर शरीर को अंदर से गर्म रखती है और जमे हुए बलगम को ढीला करने में भी मदद करती है। काली मिर्च पारंपरिक रूप से बलगम को पतला करके उसे बाहर निकालने में मदद के लिए जानी जाती है। यह बंद सांस की नली को साफ करने में भी मदद कर सकती है। काला नमक भी सूजन कम करने वाले गुणों के लिए जाना जाता है और यह गले की सूजन और जकड़न को शांत करने में मदद कर सकता है। अजवाइन और हरी इलायची। अजवाइन छाती की जकड़न से राहत दिलाने में बहुत असरदार मानी जाती है। वहीं हरी इलायची अपनी भीनी खुशबू और ठंडक देने वाले असर के लिए जानी जाती है, जो गले की खराश में आराम पहुंचाती है। ये सभी चीजें मिलकर एक ऐसा अचूक मिश्रण बनाती हैं, जो खांसी के असली कारणों पर काम करके आपको राहत पहुंचाता है। खंड 2, बनाने की विधि, स्टेप बाय स्टेप। तो अब जब आप जान गए हैं कि ये चीजें कितनी फायदेमंद हैं, तो चलिए फटाफट इसे बनाना सीखते हैं। सबसे पहले ये सारी सामग्री तैयार कर लें। कद्दूकस किया हुआ अदरक, 4 चम्मच गुड़, 5 चम्मच अजवाइन, 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर, 1/4 चम्मच काला नमक, 1/4 चम्मच हरी इलायची, 4 से 5 सिर्फ दाने निकालकर पीस लें। बनाने का तरीका। सबसे पहले एक पैन या कड़ाही को धीमी आंच पर गर्म करें। इसमें 5 चम्मच गुड़ डालकर उसे धीरे धीरे पिघलने दें। हाँ, एक बात का ध्यान जरूर रखें, आंच को एकदम धीमा रखना है, वरना गुड़ जल जाएगा और स्वाद बिगड़ जाएगा। जैसे ही गुड़ पिघल जाए, इसमें 4 चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक डालें और अच्छी तरह मिला लें। इसके फौरन बाद पिसी हुई इलायची, काली मिर्च पाउडर, काला नमक और अजवाइन भी इसमें डाल दें। इस मिश्रण को धीमी आंच पर लगातार चलाते हुए 1 से 2 मिनट तक पकाएं, जब तक कि सब कुछ अच्छे से मिल न जाए और मिश्रण थोड़ा गाढ़ा न हो जाए। अब गैस बंद कर दें और मिश्रण को थोड़ा ठंडा होने के लिए छोड़ दें। ठंडा होने पर यह अपने आप और गाढ़ा हो जाएगा। अब इसे एक साफ कांच की शीशी में भरकर रख लें। बस आपकी खांसी की घरेलू दवा तैयार है। खंड 3, कैसे लें और क्या सावधानियां बरतें। इस दवा का पूरा फायदा उठाने के लिए इसे लेने का सही तरीका जानना भी उतना ही जरूरी है। कितना लेना है? बड़ों के लिए आधा 1-2 चम्मच सुबह और आधा चम्मच रात को सोने से ठीक पहले। रात की खुराक बहुत जरूरी है, क्योंकि यह रात भर गले को आराम देकर खांसी को रोकने में मदद करती है। 10 से 16 साल के बच्चों के लिए 1/4 चम्मच की खुराक ही काफी है। कुछ जरूरी बातें। इस मिश्रण को खाने के बाद ऊपर से 1 कप गुनगुना पानी जरूर पिएं। यह गले को साफ करने और दवा को बेहतर तरीके से काम करने में मदद करेगा। इसे लेने के बाद कम से कम 30 मिनट तक
कुछ भी ठंडा या खट्टा खाने पीने से बचें। कुछ महत्वपूर्ण सावधानियां। यह नुस्खा सामान्य सर्दी जुकाम से जुड़ी खांसी में राहत के लिए है। अगर आपकी खांसी 3 हफ्तों से ज्यादा पुरानी है, सांस लेने में तकलीफ और रिलीफ हो रही है या साथ में बुखार जैसे दूसरे लक्षण भी हैं, तो डॉक्टर से मिलना बहुत जरूरी हो जाता है। अदरक की ज्यादा मात्रा कुछ लोगों के पेट में हल्की जलन पैदा कर सकती है। गुड़ में चीनी होती है, इसलिए डायबिटीज के मरीजों को इसका सेवन करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछना चाहिए। छोटे बच्चों को कोई भी घरेलू नुस्खा देने से पहले हमेशा बच्चों के डॉक्टर, बाल रोग विशेषज्ञ से सलाह लें। निष्कर्ष तो यह है हमारी दादी नानी के खजाने से निकला एक आसान, सुरक्षित और असरदार नुस्खा, जो आपको इस तकलीफ देने वाली खांसी से छुटकारा दिलाने में मदद कर सकता है। यह 100% प्राकृतिक है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। अगर आपको यह जानकारी काम की लगी तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर करें। क्या पता उन्हें इसकी सबसे ज्यादा जरूरत हो। क्या आपने कभी इस नुस्खे को आजमाया है या आपके पास खांसी के लिए कोई और भरोसेमंद घरेलू उपाय है? अपना नुस्खा हमारे साथ नीचे कमेंट्स में शेयर कीजिए, शायद किसी और के काम आ जाए। और ऐसे ही सेहत से जुड़े भरोसेमंद और आजमाए हुए घरेलू उपचारों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। स्वस्थ रहें और अपना ध्यान रखें।